مش عارف انا عم يمشي هون غمرة الرصيف من الغمر الرصيف हो गया वो बोल रहे हैं कि 8 बजे तक मुझे कंफर्म करो 8:30 तक हम नॉर्मली रहेगा उधर काउंटर ओपन रखेगा अगर 8 बजे तक मुझे कंफर्म कर दो कि कितना लेगा तो फिर पैसे बना देगा عشان باين الرصيف هون so much views مسكر ما مسكر السنة